Hi, I'm Sumit. I'm making different voice of birds, cartoons, insect and instrument, um, bikes and any. So आपको मेरा चैनल पसंद आए तो सब्सक्राइब और लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए। तो देखिए आपके लिए एक मोटू पतलू कार्टून होता है, उसकी एक आवाज़। खुशबू, और पतलू, खाली पेट दिमाग की बत्ती नहीं जलती यार। तुम ही कुछ सोचो। अरे अपने दोस्तों को भी कोई बताओ कि जॉन बनेगा डॉन, जॉन बनेगा डॉन। ये जॉन की और चिंगम। अय्यम्मा, अय्यम्मा, देख क्या रहे हो? जल्दी से लाइक करो।